अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं डॉक्टर काजी अंसली। आज खांसी के ऊपर बहुत अहम वीडियो, गौर से सुनिएगा, स्किप मत कीजिएगा, नहीं तो आप मिस कर जाएंगे। बड़ा अहम पॉइंट है। मैंने 18 रेमडीज़ बताई हैं खांसी के ऊपर। वो सारी रेमडीज़ देने के बावजूद जो आप सिम्टम्स के मुताबिक देते हैं, अगर बच्चों को आराम नहीं आता, खांसी बार बार आती है, या फैमिली हिस्ट्री के अंदर किसी को ब्रोंकाइटिस था, एस्थमा था, निमोनिया था, या बचपन में बच्चे को निमोनिया हो गया, या बच्चे को ब्रोंको निमोनिया की शिकायत रहती है, वीकनेस हो जाती है, ओवर स्वेटिंग होती है, वेरी सेंसिटिव टू कोल्ड होता है, नैरो चेस्टेड होता है, और खाना खा के भी कमज़ोरी लगी रहती है, या बीमार बार बार हो जाता है, रिकरेंस रहती है खांसी की, तो होम्योपैथी की ज़बरदस्त एक मशहूर रेमेडी है ट्यूबरक्लोनियम। ट्यूबरक्लोनियम को 200 पोटेंसी के अंदर वीक में एक दफ़ा बच्चों को दें, और चंद वीक देने के बाद आप देखेंगे कि इम्यूनिटी बढ़ गई है और बच्चे की जो खांसी है वो भी ठीक होगी और सेहत भी बेहतर हो जाएगी। थैंक यू। अल्लाह हाफ़िज़।